और ये गाइस हम लोग आ चुके हैं ऊपर से नीचे। हम लोग ऊपर से नीचे आ चुके हैं और हम लोग गाड़ी अभी लगभग 1 किलोमीटर नीचे दूर होगा। अब जाते हैं पैदल जाऊंगा घर जाएंगे उधर से नहीं। और देखिए गाइस फिर से मैं आप लोगों को रिव्यू करके दिखाना चाहता हूँ। एक गाइस वो है और एक गाइस वो है। हम लोग वो साइड से आए हैं नहा के और वहाँ थोड़ा सा घूम के हैं। और देखिए हम लोग ऊपर से जा रहे हैं फिर से नीचे।